नन्ही बिल्ली क्लास में पढ़ रही होती है। अचानक नन्ही बिल्ली के पेट में बहुत ही दर्द होने लगता है। बेचारी नन्ही बिल्ली रोने लगती है। यह देखकर टीचर नन्ही बिल्ली के ऊपर गुस्सा हो जाते हैं और उसे टॉयलेट के लिए भेज देते हैं। नन्ही बिल्ली भागते भागते टॉयलेट के लिए जाती, तभी स्कूल के ऊपर एक बड़ी स्पेस शिप आती है और वहाँ की सारी बिल्लियां झोंबी बन जाती हैं। इधर नन्ही बिल्ली फ्रेश होकर मजे से क्लास में जा रही होती है। तभी वह देखती है उसके सारे दोस्त झोंबी बन चुके होते हैं। तभी सारे झोंबी नन्ही बिल्ली का पीछा करने लगते हैं। नन्ही बिल्ली किसी तरह झोंबी से बचकर एक रूम में चली जाती है और नन्ही बिल्ली झोंबी को सही करने की फार्मूला खोजने लगती है। तभी नन्ही बिल्ली को फार्मूला मिल जाता है। नन्ही बिल्ली बहुत खुश होती है और वह लैब में दवा बनाने लगती है। लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है जिसे जानने से पहले जो लोग प्यारे देश इंडिया से प्यार करते हैं, सिर्फ वही लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। नन्ही बिल्ली दवा को बना लेती है और दवा को सारे ज़ॉम्बियों पर डाल देती है, जिससे सारे ज़ॉम्बी ठीक हो जाते हैं। यह देखकर टीचर नन्ही बिल्ली को गले लगा लेते हैं और बहुत